एसी जैसा होगा। अब आपका नया मटका और पानी फ्रिज से भी ज्यादा ठंडा करेगा। चलिए आज जानते हैं मटका इस्तेमाल करने का सही तरीका। सबसे पहले मटके को सादे पानी और थोड़े से नमक के साथ नारियल के छिलके से अच्छे से साफ करें। याद रखें कभी भी साबुन या डिटर्जेंट का इस्तेमाल न करें वरना इसके पोर्स बंद हो जाएंगे। अब मटके को कम से कम 2-4 घंटे के लिए पानी में डुबो कर रखें। ऐसा करने से मिट्टी पूरी तरह हाइड्रेट हो जाएगी और पानी को देर तक ठंडा रखेगी। मटके को सीधे फर्श पर रखने के बजाय एक मिट्टी की प्लेट में गीली रेत भरें और उस पर मटका रखें। यह नेचुरल एयर कंडीशनिंग का काम करता है। अब इसमें पानी भरें और एक सूती लाल कपड़े को गीला करके मटके के चारों तरफ लपेट दें। यह इवेपोरेशन को बढ़ाता है जिससे पानी बर्फ जैसा ठंडा हो जाता है। लीजिए तैयार है कुदरत का फ्रिज। यह न सिर्फ पानी को ठंडा रखता है बल्कि इसका पीएच लेवल भी बैलेंस करता है। इस गर्मी फ्रिज छोड़िए और मिट्टी की खुशबू वाला यह अमृत पीजिए। और ऐसे ही बेस्ट जानकारियों को जानने के लिए हमें फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिए।